Hello everyone, I welcome you all to the government schemes lecture on EduTap. So in this series we cover all the government schemes that are recently mentioned in news, and specially we cover PIB because see, such schemes, they become very important from the examination point of view. And one such scheme that we are covering, it is Beti Bachao Beti Padhao. Okay, so let's start with the session, but before that there is a small surprise for all the aspirants who are preparing for regulatory bodies. So we have come up with one stop solution guide to all your queries. So see, for example, let's start, let's look at RBI. So you all must be having doubt that what is the role of RBI, what how does it contribute to economy, right? So all the first of all, every information about the organization, it has mentioned in this guide. Here you can find everything about the hierarchy, what are the roles, positions, everything is being mentioned here. Then when you are intrigued with all the information, you would surely want to join it, right? So for that also you have to give an examination. Now what is the eligibility criteria, what is the pattern, what is the age limit, what is the syllabus of it, and not only that, what are the previous year cutoff trends that is that goes on for all the categories. Everything has been mentioned in a comprehensive manner. So if you want your doubts, all your doubts to get clear so that you can free mindedly prepare for your examination, this is for you. And not only for RBI, we have similar for NABARD and SEBI. These guidebooks, you can find it as ebook in the from the link that is present in the description box below. So now let's start with today's session. So see, this is the kind of scheme I don't think I need to give you a background info of. We are talking about saving the girl child, because see, we know in India still there is a section of society that still prefers son over daughter. So that is why what they do, usually they either abort the child if they found it to be a female, or what they do when the baby is born, they just throw it somewhere, right? So that is why this government, they came up with this scheme so that they can protect the child. So it talks about, if you go for the literal meaning, beti, it means daughter. Okay, beti is daughter, then bachao is what? It is to protect or save, to protect. Then comes padhao. Padhao means to educate. So if we go for the literal meaning, so we understand that here we are talking about first protecting the daughter and then also educating her so that she can build a life for herself. So this is the basic idea behind the scheme. Now let's start with the basic dimension. So the launch year of this scheme, it is 2015. Okay, and see, usually when we cover the ministry, it is usually one, but here it is the combination of more than one ministry. Do teen ministry ne aapas mein aake, they have integrated together to work for this particular cause. So sabse pehle bahut easily samajhte hain. So we are talking about female, right? So if you are talking about female, who would aage jaake wo kya banengi? Mother banengi, right? Women banengi. So kaun si ministry involve honi chahiye? To pehli ministry jo involve hogi wo hogi ministry of women and child development. Ab we are talking about प्रोटेक्टिंग हर. सो जब एक मदर प्रेग्नेंट होती है बेबी से, तो उसको पहले भी बार बार हॉस्पिटल जाना पड़ता है. ड्यूरिंग प्रेगनेंसी हॉस्पिटल जा रही है, ड्यूरिंग जब पार्टोरेशन के टाइम, मीन्स गिविंग बर्थ टू द बेबी, उस समय भी वो हॉस्पिटल जा रही है. उसके बाद भी वैक्सीनेशन, फॉर वैक्सीनेशन एंड वेरियस अदर थिंग्स, शी हैज़ टू गो टू द हॉस्पिटल. तो अगर हम उनकी हेल्थ की बात कर रहे हैं, अगर हम बेटी की हेल्थ की बात कर रहे हैं, चाइल्ड की हेल्थ की बात कर रहे हैं, तो कौन सी मिनिस्ट्री इन्वॉल्व होनी चाहिए? सो द नेक्स्ट मिनिस्ट्री इज मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर. ओके, सो आई थिंक दीज टू वुड बी क्लियर इसको कैसे याद करना है. नाउ थर्ड, वी आर टॉकिंग अबाउट प्रोवाइडिंग विद एजुकेशन. तो अगर हम एजुकेशन की प्रोवाइड करने की बात कर रहे हैं, तो कौन सी मिनिस्ट्री इन्वॉल्व होनी चाहिए? सो इट इज मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन. सो ये किसके तीन मिनिस्ट्री के अंडर है? ये है मिनिस्ट्री ऑफ वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट, मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर एंड मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन. बट एक कोई मिनिस्ट्री तो होगी ना जो लीड करेगी. सो कौन सी लीड कर सकती है अमंग दिस? गेस, आई थिंक यू मस्ट हैव गेस्ड इट राइट, दैट इज वुमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट, राइट? सो आई होप इतना आपको क्लियर है. नाउ कमिंग टू एम, क्वाइट सिंपल, द एम इज टू सेलिब्रेट द गर्ल चाइल्ड. सेलिब्रेट मीन्स टू बी हैप्पी अबाउट इट, टू टेक केयर ऑफ हर, टू नरिश हर एंड इनेबल हर एजुकेशन, और आगे उसको अपॉर्चुनिटी देना पढ़ाई के लिए. सी, एज आई टोल्ड यू, आइदर द बेबी गेट्स अबॉर्ट, राइट? या तो उसके बाद क्या होता है कि उनको थ्रो कर दिया जाता है. इवन इफ द फैमिली डज नॉट थ्रो द चाइल्ड, फीमेल चाइल्ड, तो उसके साथ क्या करते हैं? नॉट प्रोवाइडिंग हर विद गुड अपॉर्चुनिटीज, राइट? सो ये सब चीजें ना हो, ये चेक करना है अंडर दिस पर्टिकुलर स्कीम.
type of scheme. So it is a center sector scheme. What does it mean? It means that this scheme, it is 100% funded by the central government. Talking about administration, so as we looked at ki women jo women ministry sorry the ministry of women and child development wo iske usko dekhega. So at national level, so we know that the administration will be taken care by the ministry of women and child development. At state level bhi aapka jo secretary hai, jo aapke secretary honge women and child development ke, wo hi aapke isko over go karenge. And then at the district level, so aapka district level mein ek district program officer hoga jo ki is jo bhi undergoings hai scheme ke andar us sabko dekhega. Next, coming to the objectives. Now, what is the objective of this scheme? So first of all, see, one by one we'll go, and with every stage, so it would be very easy to remember. Pehla kya hai? To prevent gender bias sex selective elimination. First of all, under this program, you can imagine, first of all, the child has to be born, right? Female child has to be protected before she is born, and that is why for that this sex selective the method to check that if it is a male or female, that should need to be in control, or to be the right word would be to prevent that. ठीक है, तो सबसे पहले तो ये prevent करना है, लड़का हो रहा है, लड़की हो रही है, ठीक है, so that लड़की को एक chance मिले इस दुनिया में आने का. Next is now when she is born, to ensure survival. अब वो पैदा हो गई है, ऐसे नहीं कि उसको फेंक दिया या not treating her well, because a child has its requirement, right? उसको vaccination लगानी पड़ती है, उसको proper mother milk provide कराना पड़ता है. So एक बार जब वो born हो गई है, उसके बाद उनका survival को ensure करना and protection of the girl child. ठीक है, तो उनको protect करना. अब ठीक है, अब देखो, अब वो पैदा भी हो गई है, उनको बचा भी दिया, वो survive भी कर रही है. अब next क्या? अब next है उनको अच्छी एजुकेशन प्रोवाइड कराना, सो दैट वो अपना एक सिक्योर फ्यूचर खुद बना सके. ठीक है, सो ऑब्जेक्टिव्स में हमने देखा, फर्स्ट उनको बॉर्न, देन सर्वाइवल, एंड देन उनको एजुकेशन प्रोवाइड कराना. आई होप ये भी क्लियर हो गया होगा. नेक्स्ट आर बेनिफिशियरी टारगेट्स. ठीक है, तो बेनिफिशियरी टारगेट्स की बात करें, सो दैट वुड बी ईजियर टू रिमेंबर. यहाँ पे फर्स्ट ऑफ ऑल वी आर लुकिंग एट द थ्री कैटेगरीज वी वुड लुक एट. तो देखो, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, हम बोल रहे कि बेटी को बचाना है. अब जो बच्चा खुद किसी माँ की कोख में है, हम उसको कैसे बचा पाएंगे? तो हमने टारगेट सेट करे कि इनमें कौन कौन से टारगेट होने चाहिए. तो प्राइमरी टारगेट, यू कैन इमेजिन कि अगर जो उस फीटस, जो फीमेल फीटस के कॉन्टैक्ट में है, वो कौन है, तो आपका प्राइमरी टारगेट जहां पे अवेयरनेस फैलाई जाएगी, जहां पे इंसेंटिव दिए जाएंगे विमेन को, फैमिली को, सो दैट दे डू नॉट अबॉर्ट द फीमेल चाइल्ड, और they are encouraged to celebrate the girl child. So उसके लिए primary target होंगे young and newly married couple. They would be aware about all these initiatives, and pregnant and lactating mothers. ठीक है, तो जो pregnant lactating mothers होंगे, parents होंगे, उनको awareness दी जाएंगी, and that is why they come under primary. ठीक है, अब primary तो हमको समझ में आ गया, because they were just direct in relation with the child. Now when we talk about secondary, अब secondary में कौन आ गया? For example, a female, she is ready to have a daughter, but what about the in-laws, right? Similarly, for example, some people who are not even married yet, some at younger age, so they then shaping their mindset ki jabhi bhi aapki marriage ho, and whenever you will have a child, so it can be a male and female, and that's okay, right? So hamara secondary target hai youth and adolescent girls and boys ko educate karna ki it does not matter about the sex of the child. Okay, in-laws ko बताना, मेडिकल डॉक्टर्स प्रैक्टिशनर्स को, व्हाई? बिकॉज़ सी, दीज आर द वन हु आर इन कॉन्टैक्ट विद द प्राइमरी टारगेट बेनिफिशरीज, राइट? सो उनको अवेयर, उनको कहना कि अबॉर्शन ना हो, अबॉर्शन ना कराए, आप उनको सेक्स मत बताइए बेबी का, एंड ऑल दैट. ओके, एंड देन प्राइवेट हॉस्पिटल्स, बिकॉज दीज मैरिड कपल्स वुड बी प्रेगनेंट एंड लैक्टेटिंग मदर, दे वुड बी रेगुलरली विजिटिंग द हॉस्पिटल्स, राइट? तो उनको अवेयर कराना अबाउट दीज थिंग्स, नर्सिंग होम्स एंड डायग्नोस्टिक सेंटर्स. Then about tertiary, so these are जो far off आपके places हैं, officials, your PRIs, frontline worker, this is a पंचायती राज institution, okay? Then we have women's self-help groups, collective, religious leaders. So अब ये बाहर में media होगी, और ये जो आपके tertiary ways है, ये दूर दराज के, because in India everything is society को हर चीज़ से मतलब है, right? So third जो आपकी category of tertiary, that is for to aware the society. So these are the target beneficiaries. Now let's look at the components. So what are the components of this
दिस स्कीम. द फर्स्ट इज एडवोकेसी एंड मीडिया कैंपेन ऑन बेटी बचाओ. तो पहले तो आपको मीडिया के थ्रू अवेयरनेस फैलानी अबाउट बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ. देन अबाउट मल्टी सेक्टोरल इंटरवेंशन. मल्टी सेक्टोरल इंटरवेंशन मीन्स टू इंक्लूड एज मैनी स्टेक होल्डर्स एज पॉसिबल, बी इट योर प्राइवेट प्लेयर्स, बी इट योर पब्लिक प्लेयर्स इन सेलेक्टेड जेंडर क्रिटिकल डिस्ट्रिक्ट, वर्ड्स इन चाइल्ड सेक्स रेशियो. और स्पेशली हम इंटरवेंशन उन जगहों में कह रहे हैं जहाँ पे जो चाइल्ड सेक्स रेशियो है वो पहले ही काफ़ी खराब चल रहा है. एंड एनफोर्समेंट ऑफ PCNPNDT एक्ट. वॉट इज दिस एक्ट ऑल अबाउट? सो बेसिकली सो जो प्रेगनेंट वुमेन है वो ना हॉस्पिटल जाके ना सेक्स पता कर पाए बेबी को और ना ही उसको अबॉर्ट कर पाए. सो फॉर दैट वी हैव दिस एक्ट. ओके, सो प्रॉपर एनफोर्समेंट ऑफ PCNPNDT एक्ट शुड बी देयर. नाउ टॉकिंग अबाउट टारगेट, सी वॉट वी लर्न इन टारगेट, बेनिफिशरीज वो हु वुड बी बेनिफिटेड. नाउ टारगेट मीन्स गवर्नमेंट ने खुद के लिए यह टारगेट सेट करे हैं अंडर दिस पर्टिकुलर बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ स्कीम. सो टारगेट क्या है? पहला, टू इम्प्रूव द सेक्स रेशियो एट बर्थ. ठीक है, तो सेक्स रेशियो एट बर्थ मतलब कि अबॉर्शन कम से कम हो और जो अगर जो फीमेल चाइल्ड है वो बॉर्न हो सके तो इम्प्रूव द सेक्स रेशियो एट बर्थ हम बात कर रहे हैं. नेक्स्ट इज रिड्यूस जेंडर डिफरेंशियल इन अंडर 5 मोर्टैलिटी रेट रेशियो टू 1.5 पॉइंट पर ईयर. हर ईयर के उन्होंने एक रेशियो अपने आपको पॉइंट्स उन्होंने खुद को एक अलॉट किया, टारगेट दिया है कि पर ईयर हमको 1.5 पॉइंट कम करना है किसमें, जेंडर डिफरेंशिएशन में अंडर 5 चाइल्ड मोर्टैलिटी. इफ़ यू लुक एट दी आपके ना स्टेप बाय स्टेप आपके सारे टारगेट है. पहले तो फीमेल पैदा हो तो उसके लिए बर्थ के टाइम में सेक्स रेशियो इंप्रूव करना. अब जब वो पैदा हो गई तो अंडर 5 में क्या देखना कि जो ये जेंडर डिफरेंसेस है, क्या वो पैदा होगी तो उसको फेंका तो नहीं है, उसको संभाल के रखा है, उसकी वैक्सीनेशन पूरी की है, एवरीथिंग हैज बीन चेक्ड और नॉट. सो अब अंडर 5 में उन्होंने टारगेट सेट कर दिया कि हमेशा 1.5 पर ईयर हम उससे रिड्यूस करेंगे. नेक्स्ट इज एटलीस्ट 1.5 इंक्रीज पर ईयर इन इंस्टीट्यूशनल डिलीवरीज. अब क्या कह रहे हैं कि घर में बर्थ ना हो क्योंकि थोड़ा रिस्की होता है, तो इंस्टीट्यूशनल बर्थ मीन्स हॉस्पिटल बर्थ हो तो वी हैव टू चेक दैट ऑल्सो एंड विद 1.5% इंक्रीज पर ईयर. देन इंक्रीज एनरोलमेंट ऑफ गर्ल्स इन सेकेंडरी एजुकेशन टू 82% बाय 2018-19. कहने का क्या मतलब है कि अब जब वो पैदा हो गई है, वो 5 साल से ऊपर में चले गई है, तो उनका एनरोलमेंट भी सेकेंडरी एजुकेशन, क्योंकि प्राइमरी एजुकेशन फिर भी दे देते हैं, सेकेंडरी में बंद कर देते हैं, डॉटर की सन को प्रोवाइड करवाते हैं. दैट इज वाई इंक्रीज एनरोलमेंट ऑफ गर्ल्स सेकेंडरी एजुकेशन भी होना चाहिए. अपार्ट फ्रॉम दैट प्रोवाइडिंग फंक्शनल टॉयलेट फॉर गर्ल्स इन एवरी स्कूल. ठीक है, आप ये अगर आप इसको स्टेप बाय स्टेप याद करोगे आप ज्यादा अच्छे से इसको समझ पाओगे. अब जब वो स्कूल चलेगी तो उसके लिए टॉयलेट्स होने चाहिए. ठीक है, स्कूल चलेगी तो उसके लिए क्या है, न्यूट्रिशन स्टेटस, ये जो है आपका अंडर 5 इयर्स में भी और बाद में भी चेक किया जाना चाहिए. राइट, बाय रिड्यूसिंग नंबर ऑफ अंडर वेट एंड एनेमिक अंडर 5 इयर्स ऑफ एज. ठीक है, एनेमिक मीन्स हेमोग्लोबिन क्या है, कम होना. नेक्स्ट इज एंश्योर यूनिवर्सलाइजेशन ऑफ ICDS, दैट इज इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज. सो इसके अंदर जितने भी जो भी बेनिफिट्स हैं वो डॉटर्स तक पहुंचने चाहिए. नेक्स्ट वी आर टॉकिंग अबाउट प्रमोट अ प्रोटेक्टिव एनवायरनमेंट फॉर गर्ल चाइल्ड थ्रू इम्प्लीमेंटेशन ऑफ योर पॉस्को एक्ट. ठीक है, तो एनवायरनमेंट आपको प्रोटेक्शन इन टर्म्स ऑफ दे फील सेफ. ठीक है, उनको कोई ऐसा फिजिकली कोई उनको मोलेस ना करे और ये सब चीज़ें ना हो, उसके लिए प्रमोशन ऑफ पॉस्को एक्ट भी इसके अंदर है. नेक्स्ट इज ट्रेन इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव्स और ग्राउंड फंक्शनरी. मतलब कि आपके जो डायरेक्ट इन कॉन्टैक्ट में जो आपके MLAs हैं उनका एज अ कम्युनिटी चैंपियन, उनको एज अ कम्युनिटी चैंपियन हम उनको प्रेजेंट कर सकते हैं, ट्रेन कर सकते हैं टू मोबिलाइज कम्युनिटीज टू इम्प्रूव CSR एंड प्रमोट गर्ल्स एजुकेशन. सो दैट क्या हो, आपका जो गर्ल्स एजुकेशन है वो प्रमोट हो. एंश्योरिंग 1% इंक्रीमेंट एनरोलमेंट इन सेकेंडरी लेवल पर्टिकुलरली इन स्टेम. अब यहाँ पे जो हम बात कर रहे हैं वो हम कर रहे हैं स्टेम की. स्टेम का फुल फॉर्म है एक साइंस टेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स सब्जेक्ट. वॉट डज इट मीन कि अभी तक क्या है, कन्वेंशनल जो लाइवलीहुड मेथड्स है वुमेन को उन्हीं में भेजा जा रहा है, बट अब क्या एक न्यू टारगेट ऐड किया है इंक्लूडिंग द प्रीवियस वन. एक तो था कि सेकेंडरी एजुकेशन मिलनी चाहिए, अब यहाँ पे हम सेकेंडरी एजुकेशन हम स्टेम लेवल में जब बात करें तो हम उसमें 1% इंक्रीमेंट हम चाह रहे हैं. और ये हमने देख लिया स्टेम का फुल फॉर्म है साइंस टेक्नोलॉजी इंजीनियरिंग मैथमेटिक्स सब्जेक्ट में. और इसी के बेसिस में जो स्कीम का जो न्यूज थी, वाई वॉज इन न्यूज, दैट वॉज फॉर दैट ओनली. विल जस्ट लुक इन अ वाइल. ओके, 1, 2, 3 थिंग्स आर लेफ्ट. सो नेक्स्ट टारगेट इज किलिंग ऑफ गर्ल्स वीमेन एवरी ईयर. अब क्या करना है, अभी तक तो सिर्फ बचा रहे थे, पढ़ा रहे थे कि बस पढ़ाई कंप्लीट हो जाए, लेकिन अब उन्होंने कुछ टारगेट्स रिवाइज किए हैं गवर्नमेंट ने. और अब वो कह रही है कि जो गर्ल्स और वीमेन
में ना उनको स्किल्स भी प्रोवाइड करानी चाहिए, मेनली नॉन ट्रेडिशनल लाइवलीहुड. नॉन ट्रेडिशनल लाइवलीहुड मतलब फॉर एग्जाम्पल कभी आपने कोई टेक्नीशियन कोई इलेक्ट्रिशियन आपने फीमेल देखी है, तो इन सब चीज़ों में कहने का मतलब है कि जो थोड़े नॉन कन्वेंशनल अब जो जगहें हैं वहाँ पे भी वेमेन का इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए. आपके इसके अलावा नॉर्मल इन टेक्नोलॉजी फील्ड, ठीक है, या आपका इंजीनियरिंग फील्ड, इन सब में भी इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए. रेजिंग अवेयरनेस अबाउट सेफ मेंस्ट्रुअल हाइजीन, उनको हाइजीन उनको विमेन को और गर्ल्स को इनको अवेयर करना है. एंड प्रोमोलगेटिंग एलिमिनेशन ऑफ चाइल्ड मैरिज, ठीक है, तो अवेयरनेस फैलानी है कि चाइल्ड मैरिज ना हो. सो दीज वर द टारगेट एंड दिस वॉज द न्यूज. सो सी वी हैव लुक्ड एट टू थिंग्स कि 1% इंक्रीज चाहिए एक तो स्टेम एजुकेशन में सब्जेक्ट्स में, आई एम सॉरी, और सेकेंड हमने देखा कि कैसे अब जो गवर्नमेंट है इट इज फोकसिंग ऑन स्किलिंग द वेमेन, राइट. सो दिस वॉज द न्यूज ऑफ दिस 11th October 2022. एंड वॉट डज इट सेज से, तो यहाँ पे उन्होंने एक MOU भी साइन करा है मिनिस्ट्री ऑफ स्किल डेवलपमेंट के साथ, सो दैट जो नॉन ट्रेडिशनल लाइवलीहुड जो मेथड्स है ऑप्शन है ऑफ लिविंग वो सब भी प्रोवाइड कराया जाए वेमेन को एंड चाइल्ड को. ओके, सो यहाँ पे जुबेर जो हमारी जो यूनियन मिनिस्टर है वेमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट की, श्रीमती स्मृति जुबेर ईरानी, उन्होंने क्या करा है, एम्फेसिस क्या है, स्किलिंग एम्पावरमेंट ऑफ नॉन ट्रेडिशनल लाइवलीहुड, ठीक है. और इसके अलावा यहाँ पे एक बेटी बने कौशल, कौशल मीन्स स्किल, राइट. सो एक प्रोग्राम चलाया गया था, तो ये सब हाईलाइट्स उसी के बारे में है. एंड इट इट इन दिस इट वॉज मैंशन हाउ विद द मिनिस्ट्री ऑफ स्किल डेवलपमेंट एंड एंटरप्रेन्योरशिप एंड मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स, और ये जो प्रोग्राम था ये चलाया गया और आगे इनको अब इंक्लूड किया जाएगा, सो दैट जो आपकी वेमेन हैं जो जो गर्ल्स हैं वो नॉन ट्रेडिशनल सेक्टर में भी आ सके. सो दैट वॉज ऑल इन दिस पर्टिकुलर वीडियो. सो इफ यू लाइक द वीडियो यू कैन सब्सक्राइब टू अर यूट्यूब चैनल एंड यू कैन ऑल्सो जॉइन अर टेलीग्राम चैनल टू गेट द PDF ऑफ दिस एंड एवरी लेक्चर दैट वी प्रोवाइड हियर ऑन यूट्यूब. एंड दैट इज ऑल इन दिस वीडियो. सो इफ यू हैव एनी डाउट एनी क्वेरी यू कैन ऑलवेज राइट टू अस. इफ यू वॉन्ट मी टू कवर एनी स्कीम दैट इज ऑल्सो वेलकम. दिस स्कीम वॉज ऑल्सो सजेस्टेड बाई वन ऑफ यू ओनली, सो दैट इज वाई आई मेड अ वीडियो ऑन दैट. एंड so if you want me to cover any other scheme, so you can always comment it down. So thank you very much for watching the video. Thank you.